बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब के प्लेटफॉर्म से मैं हूँ आपका होस्ट डॉक्टर मोइनुद्दीन आज़ाद और आज गुफ्तगू करनी है बड़े अहम मौजू पर। और जो अहम मौजू है वो टूरिज़म का है। पाकिस्तान में टूरिज़म का आगाज़ हो चुका है और बड़े ही बर्क रफ्तारी के साथ ये मामला चल रहा है, लेकिन अब साल बहुत ज़्यादा जो है वो हादसात हो रहे हैं। इस साल जो टूरिज़म का आगाज़ है वो स्कर्दू जैसे हौलनाक हादसे से शुरू हुआ। उसके बाद जो है वो नारान में हादसात दरपेश आए और जो नारान है वहाँ पे ग्लेशियर बैठ गया। ग्लेशियर बैठने के बाद स्वात में एक वाक़या पेश आया। तो आज की वीडियो में हमने खुसूसी तौर पे स्वात के वाक़े पर बात करनी है। जो शाही बाग अतरोड़ में वाक़या पेश आया है उसके ऊपर बात करनी है। तो 25 जून को ये वाक़या पेश आया। शाही बाग में जो कश्ती है वो बेकाबू हो गई और उसमें 10 लोग जो मौजूद थे, बच्चे भी मौजूद थे, बड़े भी मौजूद थे, ख़वातीन भी मौजूद थी और उसमें जो है वो हलाकतें हुई। अब थोड़ा ज़हन में रखिए कि स्वात की वादी में जब आप जाएँ तो कालाम से आगे एक रास्ता अतरोड़ की तरफ जाता है। जैसे ही आप उशू जंगल पहुँचते हैं वहाँ से अतरोड़ की तरफ एक रास्ता अलग हो जाता है और एक माउंटेन की तरफ चला जाता है। तो अतरोड़ से आगे 4x4 जाती है और शाही बाग का इलाका है, उसकी तस्वीर आप देख सकते हैं। जब शाही बाग को देखें तो शाही बाग एक जजीरा नुमा जगह लगती है। दरमियान में जो है वो दरख्त है और जो है वो उसके दोनों तरफ जो है वो पानी बह रहा है। जो पानी है वो 2 हिस्सों में तकसीम हुआ है और आगे चल के वो दोनों हिस्से मिल जाते हैं। अब जब आप इस तस्वीर को देखिए तो यहाँ आपको पता चलेगा कि जो है वो यहाँ पे 1 नंबर जगह है जिसके ऊपर एक हमने निशान जद किया हुआ है। वहाँ पे जो कश्ती है वो बंद हो गई, उसका जो इंजन है वो बंद हो गया। और जो तस्वीर में आप नंबर 2 जगह देख रहे हैं वहाँ पे जो उस कश्ती का मल्लाह है उसने उतर कर कश्ती को रोकने की कोशिश की। उसने पानी में छलांग लगाई लेकिन वो उससे रोक नहीं सका। अगर 4 नंबर और 3 नंबर को देखा जाए तो उसमें आगे जाके ये दोनों नदियां हैं, दोनों जो स्ट्रीम्स है वो इकट्ठी हो जाती है, तो वो उसको रोक नहीं पाए और यूं जो जाने हैं उनका ज़िया हुआ। अब कुछ अरसे बाद आपको पता है कि जो मल्लाह है उसको गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन यहाँ समझने वाली बात है कि क्या ऐसे हादसात से बचना मुमकिन है? तो बिल्कुल ऐसे हादसात से बचना मुमकिन है। क्या चीज़ होती जो वो करते तो ये हादसा ना होता? तो वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहले ये होना चाहिए था कि उस कश्ती के साथ एक रस्सा जो है वो बंधा होना चाहिए था। आमतौर पे जो रस्सा है वो हर कश्ती के साथ होता है, जिसके साथ जो है वो लंगर मौजूद होता है, जिसको पानी में फेंक दिया जाता है और कश्ती को रोक लिया जाता है। तो वो तो समंदर में जो है आमतौर पे लंगर इस्तेमाल किए जाते हैं, दरियाओं में लंगर इस्तेमाल किए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे तो वैसा कुछ नहीं था। अगर खाली वो रस्सी वहाँ पे मौजूद होती तो उसे पकड़ कर रोका जा सकता था, लेकिन वो रस्सी मौजूद नहीं थी। दूसरा, अगर उसके अंदर चप्पू मौजूद होते तो भी जो है वो उसको किनारे पे लगाया जा सकता था, लेकिन चप्पू भी मौजूद नहीं थे। लिहाजा जब डीजल इंजन खराब हुआ, मुमकिन है कि इंजन खराब हुआ हो और ये भी मुमकिन है कि उसका जो डीजल है वो ख़त्म हो गया हो, जिसके बाद जो है वो कश्ती जो है वो बेकाबू हो गई। अब बज़ाहिर पानी को देखें तो वो तेज़ रफ्तार नहीं है, लेकिन अफसोस का मुकाम है कि जो है वो कुछ लोग वीडियो भी बना रहे थे लेकिन उसको रोक नहीं सके। तो ये नागहानी जो वाक़या है दरपेश जो है, ये नागहानी वाक़या जो है वो पेश आया। तो ये मामलात पाकिस्तान के टूरिज़्म को दरपेश और बड़ी तेज़ी के साथ दरपेश है। अब यहाँ पे और क्या हो सकता था? और ये हो सकता था कि जो लाइफ जैकेट्स है वो प्रोवाइड की जानी चाहिए थी, लेकिन जो है वो शाही बाग में ऐसा कोई बंदोबस्त नहीं है। लाइफ जैकेट्स होती तो उससे भी जो है चीज़ें बेहतर हो सकती थी। फिर जब आप कश्ती में किसी को बिठाते हैं तो थोड़ा सा उनको गाइड कर देना जो है वो मुनासिब रहता है। लेकिन पाकिस्तान में स्विमिंग के हवाले से किसी भी किस्म की किसी भी सतह पे अवेयरनेस नहीं दी जाती, ना स्कूलों में दी जाती है, ना कॉलेजेस में दी जाती है, ना यूनिवर्सिटीज़ में दी जाती है। अगर थोड़ा सा बता दिया जाए तो उससे भी काफ़ी फ़र्क पड़ता है। अगर अताबाद झील की बात करें तो वहाँ पे जब आप कश्ती में बैठते हैं तो लाजमी तौर पे आपको लाइफ जैकेट्स पहनाई जाती है। खानपुर डैम जाते हैं तो भी आपको जो है लाइफ जैकेट्स पहनाई
जाती है। अब यहाँ पे ये भी समझना चाहिए कि लाइफ जैकेट पहनने का ये मतलब नहीं कि आप बच जाएंगे। लाइफ जैकेट को सही तरह से बंद करना, हमने ऐसे वाकयात भी देखे हैं कि लाइफ जैकेट तो पहनी है लेकिन उसको प्रॉपर ग्रिप नहीं किया या उसको उल्टा पहन लिया है। जब आप उसको प्रॉपर ग्रिप नहीं करेंगे, उल्टा पहन लेंगे, तो भी ये सूरत हाल आपको दरपेश आएगी। तो जो है वो शाही बाग का ये अलमनाक वाकया पेश आया। अब ज़हन में रखिए कि एक मुद्दत से वहाँ पे कश्तियाँ चल रही थी और वैसे ही सारा मामला चल रहा था, बगैर लाइफ जैकेट्स के मामलात हो रहे थे, लेकिन नागहानी जब होनी होती है तो अल्लाह ताला उससे बचाए, उससे हो जाना होता है। अब मलाह को गिरफ्तार कर लिया गया और वहाँ पे कश्ती रानी पे पाबंदी लगा दी गई, लेकिन पाबंदी लगाना मसले का हल नहीं है। पाबंदी की बजाय जो SOPs है उनके ऊपर अमल करना चाहिए, क्योंकि मुकामी लोग हैं, उनका रोज़गार है और वो उसके ज़रिए जो है वो पैसे कमाते हैं। बहुत थोड़ा सा सीज़न होता है तो उसके मुताबिक उन्होंने चलना होता है। अब जब आप उसको बंद करेंगे तो उनके रोज़गार का मामला भी ख़राब हो जाएगा। इसकी बजाय आप उसके ऊपर चेक लगाएं, सख्ती के साथ जो है वो कुछ SOPs जो है वो करवाएं और उनके ऊपर अमल करेंगे तो कोई हादसा पेश नहीं आएगा। अब आप नारायण जाते हैं तो नारायण में देखिए, नारायण में राफ्टिंग करवाई जाती है और राफ्टिंग करते वक्त कोई भी शख्स जब उसमें बैठता है तो लाजमी तौर पे उसे लाइफ जैकेट पहनाई जाती है और उसमें जो कश्ती चलाने वाला होता है, जो राफ्टिंग है, जो राफ्ट करवाने को आगे लेके चलने वाला होता है, वो प्रॉपर गाइड करता है कि आपने इस तरह से चलना है। इसी तरह कुबराहट भी देखें, वहाँ राफ्टिंग का आगाज हुआ है तो वहाँ पे भी यही चीज़ जो है वो चलाई जाती है। तो इस तरह से अगर किया जाए तो जो हादसात है उनसे बचा जा सकता है। तो ये शाही बाग का एक वाकया था। अब यहाँ पे मैं एक निशानदही करूंगा कुबराहट की। कुबराहट में जो है वो जहाज बाड़ा है। जहाज बाड़ा से जब आप आगे जाते हैं कटोरा झील की तरफ तो उससे पहले एक झील आती है जिसे आमतौर पर जो है वो छोटा कटोरा कह दिया जाता है। उसके अंदर भी कश्तियाँ मौजूद है लेकिन वहां पे भी लाइफ जैकेट का कोई बंदोबस्त नहीं है। तो इस वीडियो के जरिए ये भी पैगाम है कि आप जो है वो उस चीज का एहतमाम करें। फिर जब उससे ऊपर जाते हैं तो आगे जो कटोरा झील है, जो असल कटोरा झील है, वो आती है। तो अब वहां पे जो एलिवेशन है वो 10,000 फुट से ज्यादा है, बल्कि 14,000 फुट के लगभग जो है वो इसकी एलिवेशन बन जाती है। वो ग्लेशियर लेक है, उसमें भी जो है वो कश्ती जो है वो मिलती है, उसमें भी बोटिंग करवाई जाती है, लेकिन उसमें भी इस किस्म का कोई एहतमाम नहीं है, ऐसी कोई चीज़ नहीं है। और अल्लाह ना करे कि कभी अगर कटोरा झील में कोई इस किस्म का हादसा जो है वो पेश आया तो वहाँ पे बचाने वाला कोई नहीं हो गया, क्योंकि उसकी गहराई भी बहुत ज़्यादा है और ऊंचाई भी उसकी बहुत ज़्यादा है। लिहाजा इस चीज़ का एहतमाम करना चाहिए और जो अरबाब अख्तियार है, जो टूरिज़म पॉलिसी को देखते हैं, जो टूरिज़म को देखते हैं, उन्हें चाहिए कि वो उस चीज़ की सख्ती से पाबंदी करवाए और ख़ुसूसी तौर पे जो कुबराहट में कटोरा झील है वहाँ पे जो कश्ती है उसको जो है वो SOPs के तहत चलाया जाए। और SOPs के तहत चलाएंगे तो वो लाजमी तौर पे जो खूबसूरत जगह है वो भी बची रहेगी और हादसा से भी बचा जा सकेगा। तो अगर उस झील को देखा जाए तो उसमें खुसूसी तौर पे जिस चीज़ की ज़रूरत है वो लाइफ जैकेट्स है, उनको पहना के जो है वो लोगों को बिठाना चाहिए। अब यहाँ एक और चीज़ की तरफ इशारा करना मकसूद है कि जो है वो नौजवान जाते हैं और स्विमिंग शुरू कर देते हैं। पिछले दिनों कुछ वीडियोस बहुत ज़्यादा वायरल हो रही थी जिसमें जो कटोरा झील है उसमें स्विमिंग कर रहे हैं लड़के और जो रत्ती गली झील है उसमें स्विमिंग कर रहे हैं। तो इस चीज़ से गुरेज करना चाहिए और सबको जान लेना चाहिए। अगर आप अच्छे स्विमर हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि आप डूब नहीं सकते, आप डूब जाएंगे, क्योंकि फ्लोटिंग जो है वो आपको नहीं आती। स्विमिंग की कई किस्में होती है, एक फ्री स्टाइल स्विमिंग है जो आमतौर पे हर कोई बंदा जानता है। तो अगर आप फ्लोटिंग करना नहीं जानते तो आपके लिए मुसीबत हो जाएगी। दूसरी बात जो अहम तरीन है वो ये है कि हाइपोथर्मिया हो जाता है। ठंडे पानी में आप घुसेंगे तो मुमकिन है कि आप स्विम करते रहे लेकिन एक स्पेसिफिक टाइम के बाद जो है वो हाइपोथर्मिया आपको पकड़ लेगा। लिहाजा इस चीज़ का ख्याल करना चाहिए। तो अगर इन SOPs के ऊपर अमल किया जाए तो लाजमी तौर पे हादसा से बचा जा सकता है और जो शाही बाग का बहुत बड़ा सानिया है, जो बहुत बड़ा वाकया हुआ है, उससे बचा जा सकता है। लिहाजा उसमें जो है वो बुनियादी जो आता है जिम्मेदारी का मामला वो ना सिर्फ अवाम पे आता है जो वहाँ पे जा रहे हैं, बल्कि वो जो बोटिंग करवाने वाले हैं उन पे भी जिम्मेदारी आयद होती है। और सबसे बढ़कर जो अरबाब अख्तियार है, जो कवानीन बनाते हैं, जो टूरिज़म पॉलिसी को देखते हैं, उनके ऊपर ये जिम्मेदारी आयद होती है। अब ज़हन में रखिए कि अवाम तो एक जैसे है, पूरी दुनिया में अवाम एक जैसे ही है। वो मसाइल पैदा करते हैं, वो एडवेंचर के नाम पे ऐसे ऐसे काम कर जाते हैं कि अल्लाह की पनाह।
تو ان کو روکا کیسے جاتا ہے؟ ان کو روکا قانون کے ذریعے جاتا ہے۔ جب آپ قانون کی عملداری کروائیں گے، قانون کے مطابق چلنے کی کوشش کریں گے، یا قانون جو ہے اس کو نافذ کریں گے، اور سخت ہاتھوں کے ساتھ اس کو نافذ کرنا ہوتا ہے، جب وہ نافذ العمل ہوگا تو لازمی بات ہے کہ کوئی بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اس چیز کو سمجھنے کی ضروری ہے۔ تو اس بات کو سمجھنے کی ازحد ضرورت ہے۔ جب اس چیز کو جو ہے وہ سمجھا جائے گا تو جو چیزیں ہیں وہ لازمی طور پہ بہتر ہو جائے گی۔ تو شاہی باغ بہت خوبصورت جگہ ہے، جیسا کہ آپ تصویر میں بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کی ویڈیوز بھی آئی، تو اس کو خراب نہیں ہونا چاہیے، اس کے لیے اہتمام کرنا چاہیے، اور اہتمام کس کے ذریعے ہوگا؟ عوام کے ذریعے ہوگا۔ عوام کے درمیان جب تک جو ہے وہ اویئرنیس نہیں پھیلے گی، جب اس چیز کی ذمہ داری کا تعین نہیں کیا جائے گا، تب تک یہ کام نہیں ہوگا۔ تو اپنی اس ویڈیو کے ذریعے ہم یہ پیغام دیتے ہیں، جو مقامی افراد ہیں وہ ٹھیک کریں معاملات کو، اور جو ٹورسٹ ہے وہ خصوصی طور پہ کوآپریٹ کرے، کیونکہ جب آپ کوآپریٹ نہیں کرتے تو بھی چیزیں جو ہے وہ خرابی کی طرف چلی جاتی ہے۔ وزڈم کے پلیٹ فارم سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی، پھر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم۔